बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। अल्लाह के नाम से आज का व्लॉग करते शुरू। आज मैं खांसी के लिए ज़बरदस्त सा कहवा बनाने लगा हूँ, उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पे हमारे पास अदरक है, ये भी हमने बीच में डालना है थोड़ा सा। 3 जवे लहसुन के हैं, ये भी हमने बीच में डालने। तीसरे नंबर पर हमारे पास हल्दी है, ये भी हमने थोड़ी बीच में डालनी। चौथे नंबर पर हमारे पास सौंफ है, ये हमने बीच में डालनी। 5वें नंबर पर यहाँ पे हमारे पास ग्रीन टी के साशे हैं, ये हमने बीच में डालने। नंबर पे हमारे पास नींबू है, इसका रस हमने निकाल लिया, ये भी हमने थोड़ा सा बीच में डाल चूल्हे पर रख लिया। अब हम नीचे आग चलाने लगे और बीच में 1 गिलास पानी डाल देंगे। थोड़ा पानी गर्म होने देंगे। उतनी देर यहाँ पे हम अदरक छील लेते हैं। थोड़ा थोड़ा गर्म हो गया, अब हम बीच में अदरक डालने लगे। बस हमने थोड़ा सा अदरक डालना है बीच में। 2 जवे हम लहसुन के डालने लगे, इसे काट देंगे। बीच में हमें थोड़ी सी सौंफ डालनी। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। पानी हमारा थोड़ा उबलने लग गया, अब हम बीच में थोड़ी सी हल्दी डालने लगे। हल्दी हमने डाल दिया, इसे मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास 2 ग्रीन टी के साशे हैं, वो बीच में डालने लगे। अब थोड़ी देर के लिए सब पका लेते हैं। हमारा बन गया, अब हम इसे चाय पोनी से भून लेंगे और कप में डाल देंगे। आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, शहद भी डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पे 1 चम्मच नींबू का रस डालने लगे, इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम बीच में थोड़ा सा शहद डालने लगे, इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। कहवा हमारा बन गया है। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।